हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कोशा एंड वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे सुरती लोचो। ये एक स्ट्रीम स्नैक टाइम रेसिपी है। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए चने की दाल। मैंने यहाँ पे 1 कप चने की दाल को 4 से 5 घंटे के लिए सोक कर लिया था। अब हम चने की दाल को पीस लेंगे। यहाँ पे स्ट्रीट स्टाइल इसे बनाने के लिए आप सिर्फ चने की दाल का ही यूज़ करें, इसमें उड़द दाल या बेसन ऐड ना करें। अब हम इसमें 1 इंच अदरक का टुकड़ा ऐड करेंगे और 6 से 7 तीखी वाली हरी मिर्च ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून सॉल्ट एंड 1/4 कप दही। आप खट्टा दही का ही यूज़ करें। मेरे पास खट्टा दही नहीं था, इसलिए मैं अब इसमें हाफ टी स्पून नींबू के फूल ऐड कर रही हूँ। और टोटल इसमें मैंने हाफ कप पानी ऐड किया था और इसकी एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी आप ऐसी रखें। अब हम इसको फर्मेंट करने के लिए रख देंगे। अच्छे फर्मेंटेशन के लिए आप बैटर को या तो हाथ से या फिर हैंड ब्लेंडर से 5 मिनट के लिए बेट कर लें। उसके बाद आप इसे किसी भी स्टील के एयरटाइट कंटेनर में किसी गर्म जगह पे रखें। इससे ये 3-4 घंटे में ही अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा। मैंने सिर्फ 3 से 4 घंटे के लिए इसको फर्मेंट किया था। तो अगर आपके पास टाइम कम हो तो या आप ये टिप को ज़रूर फॉलो करें, इससे फर्मेंटेशन अच्छा होगा। तो देखिए, ये कितनी अच्छी तरह से फर्मेंट हो चुका है और इसे एक बार मिक्स कर लें। अब हमें जितना लोचो एट अ टाइम बनाना है उतना बैटर मैंने अराउंड 1.5 कप जितना बैटर अलग ले लिया है। इसमें मैं ऐड करूँगी हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर एंड 1/4 टीस्पून हींग। आप हींग ज़रूर ऐड करें, तभी वो स्ट्रीट वाला फ्लेवर आएगा। एंड सॉल्ट टू टेस्ट। ध्यान रहे, सॉल्ट हमने आगे भी ऐड किया था, तो वो आप अब अंदाज़ा से ऐड करें और इसे मिक्स कर ले। अब लास्ट में हम इसमें पिंच ऑफ सोडा ऐड करेंगे। ध्यान रहे, आप यहाँ पे सोडा ज़्यादा ऐड ना करें और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे 1.5 कप बैटर के लिए मैंने 3/4 कप जितना इसमें पानी ऐड किया था और पानी आप सोडा ऐड करने के बाद ही ऐड करें और इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए, लोचो बनाने के लिए बैटर की कंसिस्टेंसी इतनी पतली होनी चाहिए, ये आप ज़रूर ध्यान रखें। अब जिस थाली में हमें लोचो बनाना है उसको मैंने पहले से ही ऑयल लगा के गरम कर लिया था। अब हम इसमें बैटर को पोर कर देंगे और इसे अराउंड 12 से 15 मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। आप लोचो को किसी डीप कंटेनर में भी बना सकते हैं, तो इसमें टाइम ज़्यादा लगेगा। अब हम लोचो का मसाला बनाएंगे। इसके लिए 1 टीस्पून लाल मिर्च एंड 1 टीस्पून भुने हुआ जीरा का पाउडर लिया है एंड हाफ टी स्पून काला नमक एंड हाफ टी स्पून नॉर्मल सॉल्ट लिया है। अब हम इसमें 1/4 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर देंगे। ये हमारा लोचो मसाला बनके रेडी है। अब हमारा लोचो भी 12 मिनट के लिए स्टीम हो चुका है। आइए इसे चेक कर लेते हैं। इसे आप नाइफ़ की हेल्प से चेक कर लें। देखिए, ये हमारा स्टीम हो चुका है। लोचो को आप गर्मा गर्म ही सर्व करें। देखिए, ये एकदम ही परफेक्ट लोचो हमारा बनके रेडी हुआ है। आप इसे किसी डीप कंटेनर में अगर स्टीम कर रहे हो तो उसे 5 मिनट के लिए ज़्यादा स्टीम करें। अब हम इसके ऊपर लोचो मसाला ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे 1 टीस्पून जितना बटर भी ऐड किया था और चॉप्ड अनियन एंड मूंगफली का तेल, पीनट ऑयल यूज़ करें। ये पीनट ऑयल के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। लास्ट में हम इसके ऊपर चीज़ ग्रेट कर देंगे। अनियन और चीज़ ऑप्शनल है, बट ये अनियन और चीज़ के साथ बहुत ही डिलीशियस लगेगा। आप ये लोचो को खमण की जो ग्रीन चटनी आती है उसके साथ भी सर्व कर सकते हैं। वो रेसिपी ऑलरेडी मेरी चैनल पे है, मैं उसे आई बटन में दे दूँगी, आप ज़रूर चेक करना। तो ये हमारा गर्मा गर्म सूरती लोचो बनके रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें, ये ठंडा होने के बाद अच्छा नहीं लगेगा। और एक टिप, आप इसे इस तरह से हाथ से ही खाएं, चम्मच से ना खाएं, ऐसे ही इसका टेस्ट अच्छा आएगा। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना एंड आपके एक्सपीरियंस मुझे शेयर करना। तो ये हमारा गर्मा गर्म डिलीशियस हेल्दी सा सूरती लोचो बन के रेडी है। मेरी बताई हुई टिप्स और ट्रिक्स आप फॉलो करें तो आपका बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल बनेगा। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड डू ट्राई दिस रेसिपी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
एंड बाजू में दिया गया हुआ बेल आइकन भी दबाएं, जिससे मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको नोटिफिकेशन आएगा।